देखो भाइयों, जितना बड़ा फार्म वैसी ही मैनेजमेंट। इतनी सारी भेड़ों को संभालना आसान नहीं होता, इसलिए बच्चों को अलग और बड़ों को अलग रखा जाता है ताकि सबको सही देखभाल मिले। भेड़ पालने में सबसे ज़रूरी है सही मैनेजमेंट, इसलिए बच्चों को अलग और बड़ों को अलग किया जाता है ताकि सब स्वस्थ रहें। देखो यहाँ कैसे छोटी और बड़ी भेड़ों को अलग किया गया है, यही है फार्मिंग का असली नॉलेज और सही तरीका। क्योंकि भाइयों, बड़ी भेड़ें छोटी भेड़ों पर चढ़ के उनको नुकसान भी पहुंचा सकती हैं, इसीलिए उनको अलग किया जा रहा है, बड़ी भेड़ों को अलग और छोटी भेड़ों को अलग। कैसा लगा आपको ये तरीका, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।